बच्चों, थोड़ा सब्र करो, माँ तुम्हारे लिए दाना ढूंढ कर लाएगी। माँ, हमें बहुत भूख लगी है। रानो सबसे पहले अपने पड़ोसी हरियाली तोती के घर गई। बहन, मेरे बच्चे भूखे हैं, जरा कुछ दाने मिल जाते तो बड़ी मेहरबानी होती। अरे रानो बहन, काश मैं मदद कर पाती, लेकिन देख मेरे पास खुद ही मुश्किल से दाना है। मेरे बच्चे भी इन्हीं दानों पर पलते हैं। ठीक है बहन, तू फिक्र मत कर, मुझे माफ कर देना, मैंने तुझे तकलीफ दी। फिर रानो ने हिम्मत करके मिट्ठू तोते के घर दस्तक दी। मिट्ठू भाई, अगर थोड़ा सा दाना दे दो तो मेरे बच्चे भूख से बच जाएंगे। रानो बहन, मैं तेरा दुख समझता हूँ, लेकिन देख मेरे पास भी बस इतना है कि मेरा घर चल सके। अगर होता तो जरूर देता। ठीक है भाई, तुझे परेशानी दी इसके लिए माफ करना। रानो खाली मन और भारी आंखों से वापस उड़ चली। थकी हुई रानो नदी किनारे पहुंची। वहां उसकी पुरानी दोस्त बिंदिया चिड़िया रहती थी। बिंदिया बहन, बहुत मजबूरी में आई हूँ, मेरे बच्चे भूखे हैं, अगर तेरे पास थोड़ा भी दाना हो तो दे दे। रानो बहन, तेरा हक मुझसे बड़ा है। देख मेरे पास कुछ बाजरे के दाने हैं, ले जा और बच्चों को खिला दे। बहन, तूने आज मेरी जान बचा ली, तेरा एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगी। एहसान कैसा? पड़ोसी का दुख ही अपना दुख होता है। जा बच्चों को खिला। रानो उन दानों को अपनी छोटी चोंच में भरकर उड़ती हुई घर पहुंची। लो बच्चों, ऊपर वाले ने हमारी सुन ली, अब पेट भरकर खाना खाओ। माँ, बहुत मजेदार दाना है, अब भूख नहीं लग रही। रानो के दिल को सुकून मिला। उसने बच्चों को प्यार से पंखों में समेटा और सब चैन से सो गए। अगले दिन जब रानो दाना खोजते खोजते जंगल में घूम रही थी, तभी उसकी नजर एक पुराने पेड़ के तने से लिपटी हुई सूखी बेल पर पड़ी। बेल इतनी मुरझाई हुई थी कि सबने उसे बेकार मानकर छोड़ दिया था। अरे, ये बेल तो बिल्कुल मरी हुई लगती है। अगर मैं रोज पानी दूं तो शायद हरी हो जाए। रानो बेल की जड़ों को हाथ से छूकर देखती है, मिट्टी को कुरेदती है। छोटी सी बेल, सबने तुझे छोड़ा मगर मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। तू और मैं दोनों ही गरीब हैं, लेकिन शायद हम एक दूसरे का सहारा बन जाएं। अचानक पीछे से उड़ता हुआ वहाँ कालू कौवा आता है। काऊ काऊ काऊ। अरे रानो, तू तो बिल्कुल पागल हो गई है। ये सूखी लकड़ी है, इस पर तेरी मेहनत बेकार जाएगी। कालू भाई, हंसी उड़ाने से किसी का भला नहीं होता, मैं कोशिश कर रही हूँ, शायद इसमें जान आ जाए। कोशिश? तू तो खुद खाने के लिए भटकती फिरती है और अब एक मरी हुई बेल को पानी पिलाएगी। तेरे पास दाना नहीं, ताकत नहीं, फिर भी सपना देख रही है। हाँ, मैं गरीब हूँ, लेकिन मेहनत से बड़ी कोई ताकत नहीं होती। तो देख लेना, यही बेल एक दिन हरी होगी। काऊ काऊ। अच्छा, तो मैं भी देखूंगा तेरी ये जिद कब तक चलती है। मगर याद रख, जंगल में सबको हंसी का मजा आएगा जब तू नाकाम होगी। रानो ने कौवे की बातें अनसुनी कर दी। ऐसे ही अगले दिन रानो रोज पास के तालाब से पानी लाती और बेल की जड़ों में डालती। छोटी बेल, तू हिम्मत मत हार, मैं तुझे जरूर हरा करूंगी। कुछ दिनों बाद बेल पर हरी हरी कॉम्पलें निकल आईं। रानो और उसके बच्चे भी इस बार बेल के पास थे। माँ देखो, बेल हरी हो रही है और देखो अंगूर भी लटक रहे हैं। हाँ बच्चों, मेहनत कभी बेकार नहीं जाती, लेकिन अभी अंगूर कच्चे हैं, हमें थोड़ा और इंतजार करना होगा। पास के पेड़ पर बैठा काला कौवा सब देख रहा था। काऊ काऊ, ये चिड़िया भी ना, आखिर ये बेल कैसे हरी हो गई और ये कितनी खुश हो रही है। मैं इसे चैन से जीने नहीं दूंगा। शाम के वक्त कौवा बेल के पास आया और अंगूर तोड़ने लगा। रुक जा कौवे, ये बेल मेरी मेहनत का फल है, तू इसे छू भी नहीं सकता। अरे गरीब चिड़िया, तेरी मेहनत का फल? ये तो जंगल की बेल है, मेरा भी उतना ही हक है। देखते हैं कौन मुझे रोकता है। रानो एक डंडी लेकर
कौवा को मारकर उसे भगा देती है। क्वाओ क्वाओ। अरे ये चिड़िया तो सच में लड़ने लगी। ठीक है, आज के लिए जाता हूँ, लेकिन वापस जरूर आऊंगा। कौवे के जाते ही रानो ने राहत की सांस ली, लेकिन तभी उसे ऐसा लगा जैसे किसी ने धीमी सी आवाज लगाई हो। ये कैसी आवाज थी? यहाँ तो कोई नहीं है। रानो, वो कौवा, क्या वो हमें नष्ट कर देगा? अरे ये बेल बोल रही है। हे भगवान, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था। डर मत प्यारी बेल, जब तक मैं जिंदा हूँ तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। तुम मेरी मेहनत की साथी हो और मैं तुम्हें अपनी जान से भी ज्यादा संभालूंगी। सच? तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओगी? कभी नहीं। जैसे मैं अपने बच्चों की रक्षा करती हूँ वैसे ही तेरी भी करूंगी। तू बस बढ़ती रहे, हरी भरी बनती रहे। कौवा रात में चुपके से बेल की टहनी काटने लगा। अब कोई मुझे नहीं रोकेगा। तभी रात को एक बार रानो बेल को देखने आ जाती है। उसे देखकर कालू वहाँ से भाग जाता है। रानो, तुमने मुझे कई बार बचाया। तुम सच में बहुत नेक दिल हो। तभी धीरे धीरे बेल पर हरे हरे अंगूर लग गए। अंगूर चमकने लगे और बेल जादुई बन गई। रानो, तुमने मुझे बचाया है, अब मैं आपका बदला चुकाऊंगी। बेल फैलती चली गई और धीरे धीरे उसने एक सुंदर अंगूर का घर बना दिया। बच्चों देखो, अब हमारे पास अपना घर है। माँ, अब हमें ठंड और बारिश से डरना नहीं पड़ेगा। इस तरह मेहनती रानो चिड़िया और उसके बच्चे अंगूर के घर में खुश रहने लगे।